घुटनों से कटकट की आवाज आती है, डेंजरस है या नॉर्मल। बहुत लोग सोचते हैं नी से क्लिकिंग या क्रैकिंग साउंड यानी कटकट की आवाज आने का मतलब है या तो आर्थराइटिस है या जॉइंट डैमेज हो रहा है। रियलिटी ये है कि हर क्लिकिंग या क्रैकिंग साउंड डेंजरस नहीं होती। इसको मेडिकली लैंग्वेज में क्रेपिटस साउंड कहते हैं। इसका रीजन है कि जॉइंट के अंदर गैस बबल रिलीज होते हैं, मतलब जॉइंट के अंदर फ्लूइड होता है जिसमें टिनी गैस बबल्स बनते हैं और बस्ट होते हैं, जिसकी वजह से पॉप साउंड आता है जो कि नॉर्मल है। या फिर टेंडरनॉन लिगामेंट का मूवमेंट होता है ओवर बोन, मतलब जब आप मूवमेंट करते हो तो सॉफ्ट टिश्यू शिफ्ट होते हैं और साउंड क्रिएट करते हैं जो कि नॉर्मल है। अगर क्रेपिटस साउंड के साथ पेन आ रहा है, मूवमेंट करने पर स्वेलिंग या इन्फ्लामेशन है या नी लॉक हो रहा है या फिर मॉर्निंग स्टिफनेस है तो ये नॉर्मल नहीं है। तब ये लिगामेंट, कार्टिलेज या अर्थराइटिस का साइन हो सकता है। तो नेक्स्ट टाइम अगर नी से कटकट की आवाज आती है तो याद रखो साइन नहीं सिम्टम मैटर करता है। लेकिन अगर पेन आ रहा है तो फिजियोथेरेपिस्ट से कंसल्ट करो। रेगुलर एक्सरसाइज करते रहो और पोस्चर को मेंटेन रखो। लाइक, कमेंट एंड शेयर। थैंक यू।